इन मछलियों को शायद अंदाजा भी नहीं था कि उनकी किस्मत एकदम से बदलने वाली है। इस आदमी ने उनके लिए एक खास छोटा सा जन्नत जैसा मिनी आइलैंड तैयार किया था, जहाँ हर तरफ बहता हुआ पानी, नीचे छोटी छोटी गुफाएं और हर कोने में एक नया राज छुपा था। मछलियां अपनी नई दुनिया में ऐसे घूम रही थीं जैसे कोई सपना सच हो गया हो। खुशी उनकी हरकतों से झलक रही थी और अगर मैं भी उनकी तरह छोटा होता तो शायद उतना ही खुश होता जितना वो उस पल थे।